पुरानी से पुरानी खांसी हो, बलगम हो, रेशा हो, केरा हो, जमी हुई बलगम हो, इस नुस्खा से निकल जाएगी इंशाल्लाह। आपका मरीज़ रात को सो ना सके, आराम से जो है ना वो सोएगा, भरपूर नींद लेगा, खांसी उसको तंग नहीं करेगी, गले की ख़राश हो, गला दुख रहा हो, ये नुस्खा ऐसे तमाम मरीज़ों में बहुत ज़्यादा मुफीद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका तबीब होम्यो हर्बलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार कादरी। नुस्ख़ों की तलाश वाले हज़रात जो हैं वो करीब करीब आ जाएँ। आपकी पसंद का, आपकी बेहतरीन जो है ना, समझ लें आप अगर हकीम हैं, होम्योपैथ हैं, डॉक्टर हैं, ये नुस्खा आपके लिए मुफीद है। आप मरीज़ों में भी इस्तेमाल करा सकते हैं, ख़ुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत मुफीद नुस्खा है, सादा नुस्खा है, बनाने में भी बहुत आसान है। चीज़ें नोट कर लें, जल्दी जल्दी कॉपी पेंसिल पकड़ लें और चीज़ें नोट करनी शुरू कर दें। ये नुस्खा पूरी वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको इसका तरीका इस्तेमाल, बनाने का तरीका, इस्तेमाल करने का तरीका, इसका मिज़ाज, ये सारी चीज़ें आपको वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को स्किप ना किया करें, फॉरवर्ड ना किया करें, पूरी वीडियो देखें, तसल्ली के साथ देखें तो इंशाल्लाह आपको पूरा नुस्खा आपको भरपूर तरीके से समझ आएगा और इसको इस्तेमाल, इसी एक नुस्खा से आप बेतहाशा जो दूसरे भी अमराज जो है ना, जो खुश्की वाले अमराज हैं, गर्मी वाले अमराज हैं, उनका इलाज कर सकते हैं। खुश्की वाले मरीज़ों को और गर्मी वाले मरीज़ों को इस नुस्खा से बेहद फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। ऐसे मरीज़ जो सारी सारी रात खांसते रहते हैं, खांसी उनको सोने नहीं देती, इंशाल्लाह बड़े आराम से मज़े से सोएंगे, खांसी उनसे दूर हो जाएगी। पुराने मरीज़ जितने मर्ज़ी, मर्द हों, औरत हों, बच्चे हों, बूढ़े हों, सबको इंशाल्लाह ये फ़ायदा देगा। नुस्खा नोट कर लें। नंबर 1 पर आपने लेनी है सुंड, जिंजर पाउडर, जिसको जिंजर कहते हैं, अदरक खुश्क कहते हैं। ये जिंजर पाउडर, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कई ममालिक में जो है ना वो सुंड का उनको नहीं पता, तो उनके लिए ये जिंजर पाउडर है। अदरक, खुश्क अदरक को कहते हैं। ये आपने लेना है 50 ग्राम पाउडर लेना है, ठीक है। इसके अलावा स्याह मिर्च, मिर्च स्याह, ये आपने लेना है 10 ग्राम मिर्च स्याह का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर। और इसके बाद नौशादर ठीकरी, नौशादर बड़ी अच्छी चीज़ है, मशहूर चीज़ है, ये आपने लेनी है 20 ग्राम इसका पाउडर लेना है। ये सारे पाउडर जो है ना, तीनों पाउडर आपस में मिला लेने हैं। जिंजर का पाउडर 50 ग्राम, नौशादर पाउडर 20 ग्राम और काली मिर्च पाउडर 10 ग्राम। अच्छी तरह मिक्स कर लें, इनको पाउडर बना के अच्छी तरह मिक्स करके रख लें। अब आपने लेना है शहद खालिस, बड़ी मक्खी का हो या छोटी का, 200 ग्राम ले लें। 200 ग्राम शहद ले लें। उस शहद में ये 20 ग्राम, 200 ग्राम में कितना, 20 ग्राम जो है ना वो आपने ये वाला पाउडर शामिल करना है। ये अच्छी, बड़ी अच्छी मजून तैयार होगी। बड़े बड़े सिरप जो है ना इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। जितना मर्ज़ी मर्ज़ पुराना हो या नया हो, खुश्की की वजह से बलगम जमी हुई हो या गर्मी की वजह से गला दुख रहा हो, जमी हुई गाढ़ी गाढ़ी बलगम खारिज हो रही हो, दोनों सूरतों में बलगम को छांटी कर देगा। जिस्म के जो है ना रगों से निकाल के, बाहर निकाल के फेंक देगा। बड़ी कमाल चीज़ है, मेरा आजमूदा भी है, मेरे जो कई कुलीग हैं वो भी इसको इस्तेमाल करवा रहे हैं। बड़ी अच्छी चीज़ है, कमाल चीज़ है, ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है। अब ये आपने इसमें मिक्स कर लिया। तरीका इस्तेमाल इसका सुन लें। आपने मुलट्ठी लेनी है, मुलट्ठी की 2 छोटी छोटी टुकड़ियाँ, लकड़ियाँ ले लें, उनको थोड़ा सा दादड़ कर लें, कूट लें। कूट कर उसमें जो है ना, जो उसका 2 कप पानी डाल लें और वो उसमें डालकर कावा बना लें, जोशांदा बना लें। जब 1 कप पानी रह जाए उसके साथ जो है ना ये 1 से 1.5 चम्मच, बड़ों के लिए ये बड़ों की खुराक है। दिन में 3 बार 4 बार भी इस्तेमाल करा सकते हैं, 4-4 घंटे के वक्फे से, 3-3 घंटे के वक्फे से भी करवा सकते हैं इस्तेमाल। इसके अलावा ये चीज़ ज़हन में रखें कि अगर खांसी की शिद्दत हो रात को, तो फिर आपने इसको थोड़ी थोड़ी मिकदार में चटाना शुरू कर देना। साथ जो है वो मुलट्ठी का जो शांदा जो है ना वो साथ ज़रूर देना है। तो थोड़ी थोड़ी मिकदार में पिलाना शुरू कर दें, इंशाल्लाह बेहतरी आएगी, मरीज़ ठीक होना शुरू हो जाएगा। आप को शायद इल्म होगी, इसमें जो नौशादर है ना ये बलगम को छांटी करता है, साफ़ कर देता है बॉडी में से। हमारे जो बुज़ुर्ग थे वो घरों में यही चीज़ नौशादर को, बच्चों की छाती जो है ना खड़खड़ कर रही हो, खड़खड़ाती हो, बलगम रेशा होता था, जमा हुआ होता था, इखराज नहीं पा रहा होता था, तो ये जो है ना इनकी मिकदार जो है ना वो चावल के दाने की मिकदार में, जो है ना चावल के दाने की मिकदार में दूध में आके बच्चों को पिलाते थे ताकि छाती साफ़ हो जाए। ये बाज़ देहातों में ये रवाज था, शहरों में भी लोग इस्तेमाल करवाते होंगे, मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन बड़ी अच्छी चीज़ है, इससे छाती की खड़खड़ाहट ठीक हो जाती है। तो ये नुस्खा जो है ना ये ज़्यादा मुफीद है, बेहतरीन रिज़ल्ट है इसका। शहद में इस्तेमाल करना है। और दूसरा ये चीज़ करना, जब भी खाना है ना इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। ये ना हो कि दवा अलहदा हो, शहद अलहदा हो, अच्छी तरह मिक्स करके रख लें। जब भी खाना है मिक्स करके रखना है। और दूसरा
ये चीज़ रखें कि बच्चों में ख़ुराक का इसका जो है ना वो पूरी तवज्जो रखनी है। ख़ुराक जो है ना, इसकी मिकदार ख़ुराक उसका ख़्याल रखना है। छोटे बच्चे हैं तो बहुत कम मिकदार में चटाएँ, उनको दिन में 3-4 बार, साथ थोड़ा थोड़ा कावे में बेशक मिला के पिला दें। और जो है बड़े जो हैं उनका मैंने आपको बता दिया, 1 से 1.5 चम्मच खाने वाला जो है ये इस्तेमाल कराएँ। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ पुरानी से पुरानी बलगम खांसी, पुरानी से पुरानी खुश्क खांसी, बलगमी खांसी, जमी हुई बलगम, पीले रंग की बलगम या खुश्की की वजह से स्याही मैल जो बड़ी मुश्किल से खांसी कर कर के अंदर से ब्लड थोड़ा सा आना शुरू हो जाता है खांसी के साथ, बलगम के साथ मिला हुआ, उसके लिए ये बड़ा अच्छा नुस्खा है, मुफीद है। और चंद दिनों में ही इंशाल्लाह आप इसका रिज़ल्ट देखेंगे। बाज़ पेशेंट तो कहते हैं कि जी जनाब हमने एक ही खुराक खाई है तो हमें खांसी का फ़ायदा हुआ है, और बाज़ मरीज़ ऐसे भी हैं जो 1 से 2 दिन में बेहतर हो जाते हैं। कभी नाकामी नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह। ये बड़ा अच्छा नुस्खा है, मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मेरे पहले भी ज़ेर इस्तेमाल है, लेकिन बस बाज़ औक़ात चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो नहीं ज़हन में रहती शेयर करनी। इंशाल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छे-अच्छे नुस्खा जात जो मेरे कोलीग हैं उनके नुस्खा जात, जो मेरे ज़ेर इस्तेमाल हैं वो नुस्खा जात तिब्बे मुफ़रद अज़ा की रोशनी में जो है ना वो आपकी खिदमत में पेश करूँ। ऐसे मरीज़, आप इसका मिज़ाज सुन लें, ऐसे मरीज़ जिनका मिज़ाज खुश्क हो या गर्म खुश्क हो, खुश्क गर्म, खुश्क सर्द या गर्म खुश्क, उनमें ये मुफीद है। इसका नुस्खा का मिज़ाज होगा गर्म तर, यानी कि हरारत भी पैदा करेगा और साथ तरी भी पैदा करेगा, और रतूबात को नरम करके खर्ज कर देगा, जिससे खांसी ठीक हो जाएगी। देखा आपने ऐसे बड़े बूढ़े जो बेचारे गली की नुक्कड़ पर बैठकर या किसी दुकान पर बैठकर या कहीं बाज़ार में बैठकर बुरी तरह खांस रहे होते हैं, उनको ये इस्तेमाल करवा के दिखाएं, 1 हफ़्ता इस्तेमाल करवा दें, इंशाल्लाह भरपूर इसका रिज़ल्ट मिलेगा। खुश्क सर्द चीज़ें, खुश्क गर्म चीज़ों से परहेज़ करवा दें तो इंशाल्लाह चंद दिनों में इसका रिज़ल्ट आपके सामने आएगा। सब्ज़ी और गोश्त बनाकर इसके साथ खिलाएँ। शोरबे वाला सालन अच्छी तरह गला हुआ हो, गुद्दी असाबी मिजाज का सालन हो उसका, तो मरीज़ इंशाल्लाह चंद दिनों में ही ठीक हो जाएंगे। उम्मीद है नाज़रीन आपको ये नुस्खा पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करें। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक करने में कोई हर्ज नहीं है, लाइक करेंगे तो वीडियो रैंक करेगी, दूसरे लोगों तक पहुंचेगी, रिकमेंडेशन में चली जाती है वीडियो। और ग्रुपों में शेयर कर दें, फेसबुक पर शेयर कर दें, व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करेंगे तो दूसरे लोगों को भी इस नुस्खा से फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। और जब उनको फ़ायदा होगा तो आपको भी दुआएं मिलेंगी और मुझे भी दुआएं मिलेंगी, और फिर आप मुझे दुआओं में भी याद रखेंगे इंशाल्लाह। तो दुआ में याद रखें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।